ये है यहाँ पे हमारे पास में ब्रांड न्यू सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड का बॉक्स, जिसमें सामने की तरफ ही है गैलेक्सी की ब्रांडिंग इस फोल्डेड फोल्ड में। यहाँ पे नीचे है कलर की डिटेल्स, जो कि ये है हमारे पास एस्ट्रो ब्लू कलर डार्क सिल्वर हिंज के साथ में। बॉक्स के पीछे है कुछ और मेन हाइलाइट्स, डिस्प्ले, कैमरा और मेमोरी के बारे में, जहाँ पे इसमें है 12 GB की रैम और 512 GB की UFS 3 बेस्ड स्टोरेज। हटाते हैं स्लीव को तो अंदर है एक और बॉक्स, जहाँ से हम बाहर निकालते हैं इस व्हाइट बॉक्स को, जिसका ऊपर का सेक्शन भी एक अलग से बॉक्स है। और यहाँ पर दोस्तों बात करें नीचे की तरफ, तो इस सेक्शन में हमको मिलता है ये एक 2 पीस केवलर केस इसी फोन की प्रोटेक्शन के लिए, और साथ में है एक सिम ट्रे इजेक्टर टूल। नीचे दोस्तों रखा है ये सैमसंग का अडेप्टिव फास्ट चार्जर, और साथ में है एक USB अडेप्टर। मजे की बात ये कि आपको सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड के साथ में ये लेटेस्ट गैलेक्सी बड्स भी मिल जाते हैं, जो कि फिलहाल यहाँ मेरे पास में है इस व्हाइट कलर में। यहाँ पे इसके साथ में है कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और एक USB-C केबल। अब यहाँ पे दोस्तों ओपन करते हैं इस पतले से दिखने वाले व्हाइट बॉक्स को, तो अंदर है यहाँ पे अपनी इस फ्लैट पोजीशन में रखा हुआ ये लेटेस्ट सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड। जल्दी से हटाते हैं इस प्लास्टिक रैप को और बात करते हैं इसी फोन की। तो यार ये एकदम अलग सा ही एक्सपीरियंस है मेरे लिए। मतलब अगर हम बात करें इस फोन के फिजिकल ओवरव्यू की, तो मेरे लिए पहला मौका है किसी फोल्डिंग फोन के डिजाइन के बारे में बात करने का, जहाँ पर दोस्तों अंदर की तरफ है ये एक 7.3 इंचेस का डायनामिक OLED डिस्प्ले 1536 इंटू 2152 पिक्सल्स के साथ में। इसी के साथ आपको मिलता है बाहर की तरफ एक और 4.6 इंचेस का सुपर AMOLED स्क्रीन, जहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो है 21:9 का। नीचे की तरफ है माइक्रोफोन, स्पीकर ग्रिल और एक USB-C पोर्ट। राइट साइड में है फिंगरप्रिंट स्कैनर, पावर बटन और एक वॉल्यूम रॉकर। ऊपर की तरफ है सेकेंडरी माइक और एक और स्पीकर, और लेफ्ट साइड में है एक सिम ट्रे। अब यहाँ पर दोस्तों हमको इस फोन में टोटल 6 कैमरास देखने को मिलेंगे, जहाँ पर दोस्तों 3 कैमरास तो है बिल्कुल पीछे की तरफ, जो कि बिल्कुल सेम है सैमसंग गैलेक्सी S10 की तरह। एक मेन कैमरा है 12 मेगापिक्सल का, एक दोस्तों है अल्ट्रा वाइड 16 मेगापिक्सल का, और एक है दोस्तों एक और 12 मेगापिक्सल का कैमरा, जो कि आता है टेलीफोटो लेंस के साथ में। अंदर की तरफ है ये एक ड्यूअल कैमरा सेटअप 10+8 मेगापिक्सल का, और एक और कैमरा मिलता है कवर डिस्प्ले के बाहर की तरफ ऊपर कोने में लगा हुआ 10 मेगापिक्सल का। अब यहाँ पर दोस्तों अभी जल्दी से इस फोन को बूट करते हैं, और पूरा सेटअप करने के बाद में और थोड़ी बाकी बातें करते हैं इसी सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड की। यार ये फोन ना मतलब एकदम स्पेशल सा ही है, और ऐसे में काफी कमाल का ही दोस्तों यूनिक सा एक्सपीरियंस लग रहा है इसी गैलेक्सी फोल्ड को यूज करने का, जहां आप बड़े आराम से इसको दोस्तों फोल्ड या अनफोल्ड कर सकते हैं, और जो चाहें उस डिस्प्ले को अपनी पसंद के हिसाब से यूज कर सकते हैं। बात अगर हम करते हैं सॉफ्टवेयर की, तो ये बेस्ड है लेटेस्ट एंड्रॉइड 9 पाई पे, जहाँ पे आप यूज कर पाएंगे सैमसंग वन UI को, और जो ये काफी स्मूथ और स्नैपी जो है दोस्तों मुझे फील हो रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों परफॉर्मेंस खैर बेहतरीन होनी है, बिकॉज लगा है लेटेस्ट स्नैपड्रैगन 855 प्रोसेसर, 12 GB की रैम तो खैर है ही। अब यहाँ पे 2 अलग अलग बैटरीज हैं, जिनकी दोस्तों जो टोटल कैपेसिटी है वो है 4380 mAh, और यहाँ पे आपको मिलता है सपोर्ट फास्ट चार्जिंग, फास्ट वायरलेस चार्जिंग और इनफैक्ट वायरलेस रिवर्स चार्जिंग का भी। अब यहाँ पे अगर दोस्तों बात करें इस गैलेक्सी फोल्ड की, तो ये बेसिकली एक सैमसंग गैलेक्सी S10 ही है, एक फोल्डिंग मैकेनिज्म के साथ में। मतलब ये बेसिकली एक फ्लैगशिप फोन है, जहाँ पे दोस्तों बिल्कुल एकदम यूनिक सा ही फॉर्म फैक्टर है। और मजे की बात ये कि यहाँ पे आपको ये जो बड़ा स्क्रीन मिल रहा है, ये किसी छोटे टैबलेट की तरह है, जहाँ पे दोस्तों आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे आप जो है वो 3 ऐप्स को एक साथ ओपन करने के बाद में 3 अलग अलग काम कर सकते हैं। अब क्योंकि दोस्तों ये फोल्डिंग फोन्स एकदम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, और दुनिया में फिजिक्स नाम की भी कोई चीज है, इसीलिए हमें इंटरनल डिस्प्ले पे फिलहाल कोई ग्लास प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलती है। लेकिन खैर क्योंकि ये फोल्ड हो जाता है, तो नॉर्मल दोस्तों प्रोटेक्टेड ही रहेगा अंदर की तरफ। और इसके अलावा आपको ये एक क्रीज देखने को मिलेगी, जो कि ऑब्वियस है दोस्तों, होना ही था, बिकॉज इसके बिना ये चीज पॉसिबल नहीं है। बिकॉज यहाँ पे दोस्तों ये फर्स्ट जेन प्रोडक्ट है, और जो टेक्नोलॉजी है डिस्प्ले के पीछे, जिसकी मदद से बार बार फोल्ड या अनफोल्ड किया जाता है, तो यहाँ पे दोस्तों इसके लिए एक क्रीज तो खैर देखने को मिलेगी ही। लेकिन ये बिल्कुल जो है, आप अगर बात करें नॉर्मल यूजेज की, तो आपके नोटिस में नहीं आएगी। अब यहाँ पे दोस्तों अगर बात करें
नोटिस की तो शायद आपने एक चीज को नोटिस नहीं किया हो कि ये जो फोन है ये अपने साथ किसी भी हेडफोन जैक के बिना आता है, और ये हुआ है पहली बार सैमसंग की तरफ से। लेकिन अच्छी बात ये है कि आपको बॉक्स में ही जो कंप्लीट एक वायरलेस सोल्यूशन है गैलेक्सी बड्स का वो मिल जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों इस फोन में जो कंटिन्यूटी का फीचर है वो काफी अच्छे से काम कर रहा है, जहाँ पे आप बड़े आराम से मतलब अगर कुछ काम कर रहे हो बाहर छोटे स्क्रीन पे, अगर उसको फोन को खोलेंगे तो वो आ जाएगा एज इट इज अंदर बड़े स्क्रीन पे, या फिर दोस्तों अगर आप अंदर कुछ काम कर रहे हैं वो आ जाएगा बाहर की तरफ। मतलब ये दोस्तों जो एप्स इतनी सीमलेस तरीके से मूव हो रही है, ये फीचर काफी बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों ये है सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड का कंप्लीट पैकेज, जो जल्दी ही इंडिया में भी लॉन्च खैर होने ही वाला है। अब ऐसे में यूएस में इसकी प्राइस है $1980, जो डेफिनेटली दोस्तों ज्यादा लगती है एक फोन के लिए। लेकिन फिर अगर हम बात करें ऐसी इनोवेशन की और एकदम यूनिक प्रोडक्ट कैटेगरी की, तो उसके लिए दोस्तों जस्टिफाइड भी लगती है। अब ऑल्दो ये एक फर्स्ट एडिशन प्रोडक्ट है अपनी इसी कैटेगरी का, लेकिन मजा दोस्तों देखने में ये आएगा कि आगे हमको और क्या क्या एक्साइटिंग मिलता है इसी टेक्नोलॉजी की दुनिया में। और फिलहाल खैर मैं तो यूज करने वाला हूँ इसी गैलेक्सी फोल्ड को, और दोस्तों आपसे शेयर करूंगा बाद में अपना एक्सपीरियंस कि कैसा रहा मेरा एक्सपीरियंस इसी फोन के साथ में, और आप इसमें क्या क्या और कमाल काम कर सकते हैं। इनफैक्ट जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो कैसा रहता है फोल्ड के साथ में, वो भी दोस्तों एक बात होगी देखने वाली। फिलहाल दोस्तों अगर आप मुझे बताइए कि आपको इसमें सबसे खास क्या लगा, और नीचे दोस्तों कमेंट करके बताइए अपने मन की बात, और साथ साथ प्यार की ताकत को थोड़ा सा और बढ़ाते हुए वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना, क्योंकि ये थी आपके लिए सबसे पहली अनबॉक्सिंग इंडिया की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड की। ऑल्दो ये और पहले हो जाती अगर मैं मेरा बॉक्स दुबई में नहीं भूलता और अपने साथ न्यूयॉर्क ले जाता। दोस्तों बस दोस्तों फिलहाल में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सा सुझाव हो तो आप कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपकी रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूँ। फिलहाल इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।